हेलो दोस्तों, जैसे कि आपका भाई एक नया वीडियो लेकर आया है पल्सर के ऊपर कि अगर आपकी बाइक के अंदर से आवाज़ आए तो उसको हम कैसे रिपेयर करेंगे और हम उसको बगैर वर्कशॉप में ले जाकर घर पर इसको कैसे रिपेयर करेंगे और आसान तरीके से करेंगे कि जब हमारे इंजन में के अंदर से आवाज़ आए तो उसको हम कैसे देखेंगे क्या फ़ॉल्ट है। आप घर पर ही कर सकते हो उस चीज़ को और उसकी वीडियो हम आपको बताएंगे। ठीक है दोस्तों, तो जैसे हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करके जाना ताकि आपका भाई ऐसी छोटी छोटी वीडियो लाता रहे आप लोगों के लिए। तो मैं आप लोगों को इसको चालू करके बताऊंगा, ठीक है। और मैं घर पर ही रिपेयर कर रहा हूँ लॉकडाउन के चलते इसको, तो मैं दिखाता हूँ आपको पहले स्टार्ट करके। ये देखिए कैसी आवाज़ आ रही है। ये तो आपको ये देखिए इस तरह की आवाज़ आती है। तो आपको इससे घबराना नहीं है कि ये कितना साउंड आ रहा है, हमको कैसे रिपेयर करेंगे। बहुत ही इजी और अच्छा तरीके बताने वाला हूँ जिसको आप घर पर ही कर सको। ठीक है दोस्तों, तो हम इसको सबसे पहले जब हमारी ऐसी प्रॉब्लम आए तो हमें इसे सबसे पहले टाइमिंग चेन रजिस्टर देखना चाहिए। जो हमारे पास होता है ये होता है टाइमिंग चेन रजिस्टर, इसको हमको चेक करना चाहिए। तो ये कैसे इसको हम कैसे चेक करेंगे उसको हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, ठीक है। तो मैं आपको इसको पहले खोलता हूँ, खोल के बताता हूँ तो कैसे हम चेक करेंगे, ठीक है। ये इस टाइमिंग चेन रजिस्टर को एक बार और चालू करता हूँ मैं। ये देखिए तो मैं इसको खोलता हूँ फिर आपको बताता हूँ उसके लिए हमें क्या क्या टूल्स चाहिए रहेगा। इसके लिए हमको जैसे कि इसको खोलने के लिए एक 8 का रिंग पाना और एक 10 का एक पट्टी और एक छोटा सा एक ये स्क्रू ड्राइवर पतला सा चाहिए होगा उसके लिए हमको, ठीक है। ये है जो, तो उसको हम बताएंगे अब, देखना ध्यान से। और इसका देसी जुगाड़ बताने वाला हूँ जो लास्ट में बताऊँगा, ध्यान से देखना, ठीक है। हम इस 8 के रिंग पाने से इसको खोलेंगे। ये देखिए ये है जो चेन रजिस्टर इसको बोला जाता है, ठीक है। ये जो होता है हमारा ये कंप्लेंट हो जाता है तो इसको हम कैसे चेक करेंगे। ये हमारे इस छोटे से डिस्कस से इसको ऐसे करके आपको टाइट करना है। ये देखिए टाइट करना है, लूज़ करना है। ये देखिए लूज़ हो रहा है और ये ऑटोमेटिक जब हमारे टाइट हो जाता है, बहुत टाइट करने के बाद इसका से ऐसे 2 बार हल्का सा मारने पर ऑटोमेटिक टक खुल जाता है। पर इसका जो होता है ये ख़राब हो चुका है, इसलिए खुल नहीं रहा, सिर्फ ये खुल बस जाता है, टाइट नहीं हो पा रहा है। अब ये देखो इसका समय करने में टाइट हो रहा है तो ये, और इसके ऐसे मारने पे ऑटोमेटिकली खुलता है। ये देखिए नहीं खोल रहा, तो इस चीज़ को हम चेंज करके और इसमें आप बताऊंगा कि आपको जैसे कि ठीक है तो इसको हम कैसे एक बोल्ट की मदद से इसको हम सही करेंगे यहाँ पर, ठीक है। इसको मैं लास्ट में बताऊँगा, वीडियो देखना। तो जैसे कि ये एक हमने लिया चेन रजिस्टर है, ये चेन रजिस्टर है। ये देखिए इसका अंदर का स्प्रिंग वगैरह जा चुका है तो इसको हम लास्ट में बताएंगे, उसको हम रिपेयर करके मतलब बताएंगे कैसे करना है आपको। ये देखिए ये है और इसे हमको मार्केट से रॉयल का ये है, हमको मार्केट में इसका प्राइस मिला था 200 रुपये का, ठीक है। ये आपको मिल जाएगा मार्केट में काफ़ी इसका प्राइस, तो आपको 200 रुपये यूज़ नहीं करना, बताएंगे हम आपको। अब इस चीज़ को हम बताएंगे कैसे काम करता है। ये देखिए ये आता है ये, अब ध्यान से देखना, ये ऑटोमेटिक ये खुल गया, देख रहे हैं। हाँ, तो इसको फिर से टाइट करेंगे ऐसे करके। ये देखिए ये पूरा टाइट हुआ। ये देखिए ऑटोमेटिक खुल सकता है। तो ये जिसकी ख़राब हो चुका है इस वजह से हमारी चेन आवाज़ कर रही है, ठीक है। और इसके लिए हमको ये 200 रुपये का आएगा और आपका ये
10-20 रुपये की पैकिंग आएगी, ये 5 रुपये की आ सकती, बोल नहीं सकते। तो ये इसको हम सबसे पहले यहाँ पे जो पैकिंग है पुरानी, इसको हम साफ़ करेंगे। साफ़ करके फिर इसमें छोटा सा गम होता है वो लगाएंगे पेस्ट, ताकि हमारे यहाँ से ऑयल लीकेज ना हो, जैसे यहाँ से लीकेज हो रहा। अभी हम आपको इसके बारे में बता रहे हैं, सिर्फ वहीं का बताएंगे, ठीक है। तो इसको हम फटाफट इसको सेट करता हूँ, फिर बताता हूँ आपको। तो जैसे कि इससे देखिए मैंने पेस्ट लगाया और ये चालू किया है, मतलब इसमें मतलब चालू नहीं, मतलब पेस्ट लगा के पैकिंग लगा है। और यहाँ पे जो पुरानी पैकिंग है उसको अच्छी तरह से पूरा साफ़ कर दिए हैं, देखिए, ताकि पुराना नई पैकिंग लगा से लीक ऑयल लीकेज ना हो। तो सबसे पहले हमको याद रखना, सेट करने के लिए हमको इस चीज़ का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ताकि ये लॉक रहे। अगर ना हल्का सा हिलेगा तो ये फेंक देगा। इसको हम लास्ट में निकालेंगे, इसको हम ऐसे लगाएंगे, ये देखिए आप कैसे भी लगा सकते हो, इसमें कुछ नहीं है, इस तरह। और इसको हम टाइट करेंगे। मैं चीज़ आपको दिखा देता हूँ, पहले इसको निकाल कर। ये देखिए, ये पुराना है, पूरा हिल रहा है और नया, ठीक है। मैं फटाक से टाइट करता हूँ इसको। इस चीज़ का इसको निकाल दो, क्योंकि हमारा टाइट हो गया है। इसको भी हम थोड़ा टाइट करेंगे। ये देखिए इसने फाइनल कर दिया है। तो इसको हम ये नट टाइट करेंगे, क्योंकि जैसे ही हमने इसको सेट किया था, सेट करने के बाद हमने इसको निकाला था। इसको निकालने पर ऑटोमेटिक हमारी चेन टाइट हो गया है। अगर आपका ये बल लगाते समय हल्का सा से मार लिया करो, जिसमें से ऑटोमेटिक ही चेन टाइट हो जाएगी। और आपको एक बात याद रखना, आपको इस बात पे ध्यान देना कि आपका काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। जैसे मैं बता इसको स्टार्ट करेंगे, देखिए यहाँ का, ये देखिए इसकी आवाज़ देखो, जैसे स्मूथ हो गई है। ये देखिए पहले की जैसे आवाज़ नहीं, बिल्कुल स्मूथ हो गई है। तो इस तरह अब अपनी गाड़ी का इंजन की रिपेयर, अगर साउंड आए तो इस तरह से रिपेयर कर सकते हो। ये देखिए, ठीक है। अब जैसे कि मैंने एक देसी जुगाड़ बताया था आपको, वो मैं बताने वाला हूँ कि जो देसी जुगाड़ मैंने बताने वाला आपको, वो इस तरह से है कि आपको क्या करना है। जब आपका ये अभी तो ख़राब है, और जैसे ये ख़राब नहीं हुआ हो, तो आपको क्या करना है, आपको चेन आवाज़ कर रही हो तो आपको सबसे पहले इसे निकाल के चेक करना है, जैसे बताया हूँ मैंने। उसके बाद एक 10 का इस टाइप का लेके उसको यहाँ सामने रख के वेल्डिंग करवा देना यहाँ पे, और उसको लगा के ऐसे करके यहाँ पे करवाने के बाद वेल्डिंग कराना हो तो उसको लगाने के बाद करके, और एक छोटा सा माइनस लेके उसको ऐसे करके, एक छोटा सा माइनस लेके उसको ऐसे से खोल देना पूरा, जो आपको यहाँ पे आ जाए उसको छोटा सा माइनस लेके पेचकस उसका छोटा वाला खोल देना, पूरा यहाँ तक आ जाएगा, तो चेन आपकी टाइट हो जाएगी। आपको इस तरह से ये देसी जुगाड़ है और आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ध्यान रखना, उसको ऐसे करके वेल्डिंग कराना है, गैस से वेल्डिंग, ठीक है, गैस से वेल्डिंग, उससे आप चेन टाइट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।